हेलो दोस्तों, नेचुरल होम ब्यूटी में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को एक चैलेंज करने वाली हूँ कि आप लोग टाइटल पढ़ के तो जान ही गए होंगे कि मैं छींक का चैलेंज करने वाली हूँ। तो काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था, करीब 2-3 बार आ चुका है, तो मैंने सोचा आज कर ही देती हूँ, कोशिश करती हूँ छींक लाने की। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, छींक लाने की कोशिश करते हैं। तो पहले मैं इसका प्रयोग करती हूँ। कुछ हो ही नहीं रहा है। अब मैं मिर्ची का प्रयोग करती हूँ। इसको मैंने 2 पार्ट में डिवाइड कर लिया है। तो मुझे छींक नहीं आ रही भाई, मैं क्या करूँ। फूल की तरह सूंघ रहे हैं मिर्ची को और फिर भी छींक आ नहीं रही है। कोशिश करने पे नहीं आ रही, वैसे तो आ जाती है। तो अब मैं तीसरी बार इसका प्रयोग करती हूँ। ये क्या है पता है? अगरबत्ती के जो पीछे लगा रहता है लकड़ी। कुछ नहीं हो रहा है। मिर्ची लगाने से जलन कर रहा है लेकिन छींक नहीं आ रहा है। भाई चैलेंज ये बहुत ज़्यादा ही खतरनाक है। नाक से पानी आने लगा, आँख से पानी आने लगा, खांसी भी आने लगी, लेकिन छींक नहीं आई। तो भाई प्लीज़ इस तरह का चैलेंज मत दीजिए कि हम लोग परेशान हो जाएं। बहुत ज़्यादा जलन हो रही है नाक में, मिर्ची बहुत ज़्यादा लग रही है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस तरह का चैलेंज मत दीजिए जिससे परेशानी हो। तो आप लोग भी समझिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हंसते हुए। तब तक के लिए बाय।